तो हेलो दोस्तों, वेलकम बैक न्यू अनदर वीडियो। तो दोस्तों, क्या आपके वन प्लस फ़ोन में भी ग्रीन लाइन का इशू देखने को मिल रहा है? ये दोस्तों जैसे ही मैं कहीं भी ऐप ओपन कर रहा हूँ, जैसे मैं कहीं भी जा रहा हूँ, ये ग्रीन लाइन का इशू आ रहा है। ऐसे में मैं क्या कर रहा हूँ, ऐसे में जैसे प्ले स्टोर पे जा रहा हूँ तब भी मेरे को ये ग्रीन लाइन का इशू देखने को मिल रहा है। ये देखते हो आप। ऐसे में और कोई ऐप ओपन करके देख लेता हूँ, जैसे मैं इंस्टाग्राम खोल रहा हूँ, इस पे मैं जा रहा हूँ तब भी ये देखो ग्रीन लाइन का इशू मेरे को बार बार आ रहा है। ऐसे में क्या आपने बहुत सारी सेटिंग कर ली, बहुत सारी यूट्यूब पे वीडियो देख ली, लेकिन ये ग्रीन लाइन का इशू आपका सॉल्व नहीं हुआ। तो दोस्तों, मैं आपको दो ऐसी सेटिंग बताऊंगा जिन दो सेटिंग से आप इस ग्रीन लाइन के इशू को आराम से सॉल्व कर सकते हो। तो उसके लिए आपने क्या करना है, सब्सक्राइब बटन के नीचे फुल वीडियो का लिंक पड़ा, उसमें मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप आराम से समझाया इस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हो। तो जो फिर उस वीडियो को देखो, इस एरर का सलूशन आपको उस वीडियो में मिल जाएगा।